ओ भाई सौरभ, हाँ भाई। इस क्यू में आग बंद करके एक गन बना के दिखाओ ना। गन? हाँ। कौन सा गन? शॉटगन। शॉटगन? हाँ। ये तो चलो ट्राई करते हैं। कितनी को बोल चलो लेट्स स्टार्ट। तो गाइस ये आपके लिए गन बन चुका है। और गाइस अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। जल्दी से गाइस सब्सक्राइब कर दो यार।